हेलो, गुड मॉर्निंग साथियों। मैं आज आप लोगों से बात करूंगा काली मिर्च पर। काली मिर्च एक मसाला है, एक मसाले के रूप में जाना जाता है। तो सिर्फ एक मसाला ही नहीं, यह औषधीय गुणों से भरपूर है। इसमें बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं, जिससे हमारा पाचन शक्ति, हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता और हमारे शरीर में बहुत सारे विटामिन और मिनरल्स इसके माध्यम से पहुंचता है। तो साथियों, जो बहुत सारी बीमारी में अलग अलग तरह से प्रयोग किया जाता है। जो मैं आज बात करूंगा, सूखी खांसी, गले में खराश और गले में दर्द, गले का बैठ जाना, टॉन्सिलाइटिस, इन सारे संक्रमणों के लिए हम काली मिर्च का कैसे प्रयोग करें, मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसमें तत्व क्या क्या पाया जाता है काली मिर्च में। इसमें चविशिन नामक एक तत्व पाया जाता है, जो तीखा और सुगंध देता है। और इसमें पाइपरिन नामक एक तत्व पाया जाता है, जो पाचन शक्ति को बूस्ट करता है, पाचन शक्ति को बढ़ाता है और भोजन को पचाने में सहायता प्रदान करता है। और अगला जो तत्व होता है, इसमें वाक्सील होता है, तेल होता है, जो हमारे रोग से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है। प्लस जो हमारे शरीर में वायरस या बैक्टीरिया घुस गए हैं, उनको मारने के भी गुण रखता है। तो हमारे जो काली जो मिर्च है, वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसमें कई प्रकार के विटामिन भी पाए जाते हैं और मिनरल भी पाए जाते हैं। इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, फास्फोरस, जिंक, विटामिन B12, B6, B1 भी पाए जाते हैं। इसमें स्टार्च भी पाया जाता है, जो ऊर्जा को देता है। और इसमें रेजिन नामक एक एंजाइम पाया जाता है, जो औषधियों को कार्यशील बनाता है। तो ये तो रहा इसके विशेषताएं काली मिर्च की और इसमें तत्व पाए जाने वाले। अब मैं बात करूंगा कि काली मिर्च से कैसे हम ऐसी दवा बनाएं जिससे गले की खराश, सूखी खांसी और गला का बैठ जाना ठीक हो जाए। तो आपको सिर्फ इसमें दो ही चीज लेना है। तीसरा चीज लेना है घी। आपको मिश्री लेना है और काली मिर्च लेना है। काली मिर्च और मिश्री दोनों बराबर मात्रा में होना चाहिए। अगर आप 20 ग्राम समझ लीजिए कि कोई औषधि आप बनाना चाहते हैं, तो आप 10 ग्राम ले लीजिए मिश्री, 10 ग्राम ले लीजिए आप काली मिर्च। या आपको 10 ग्राम ही की जरूरत है तो आप 5 ग्राम काली मिर्च ले लीजिए और मिश्री ले लीजिए 5 ग्राम। दोनों को पीस लीजिए बराबर और इसमें इतना घी डालिए ताकि ये गोली बनाया जा सके। और इसको गोली बनाने के बाद आप इसको स्टोर करके किसी कांच के शीशी में रख लीजिए। इसको आप 3 से 4-5 बार एक एक गोली चूस लेंगे तो आप 1-2 दिन में जो सूखी खांसी है, जो गला बैठ गया था, टॉन्सिल बढ़ गया था, जो थ्रोट प्रॉब्लम थी, खिचखिच थी गले में, ये सारे की सारे परेशानी आपकी दूर हो जाएगी। और जैसा हमने बताया कि हमारे शरीर के अंदर जाएगी, तो ये बहुत सारी परेशानियों को, डाइजेशन सिस्टम, इम्यूनिटी सिस्टम, तमाम प्रकार के रोगाणुओं को मारकर ये हमारे शरीर को स्वस्थ और बलवर्धक बनाएगा। ऐसे औषधीय गुणों से भरपूर जानकारी के लिए, जो भी हमारे दैनिक जीवन में जो हम प्रयोग करते हैं, साग सब्जी और मसाले, ऐसी वीडियो को देखने के लिए आपको हमारा सपोर्ट करना होगा। और अगर आप हमारे पेज पर नए हैं तो हमें फॉलो जरूर करते जाएं। अगर आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय आयुर्वेद, जय भारत।